आज आपको जानकारी दूंगा कफ, जो कि ठंडियों के मौसम में तो बहुत ज़्यादा केसेस देखने को मिलते हैं खांसी के। खांसी भी दो तरह की हो सकती है। पहली जो है वो वेट कफ यानी कि गीली खांसी। जो दूसरी खांसी है वो है ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी। अच्छा जी, जो बात करते हैं गीली खांसी की। गीली खांसी में क्या होता है कि पेशेंट का बहुत ज़्यादा बलगम बनता रहता है। पेशेंट जब सोता है तो घड़ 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 की आवाज़ आती है छाती में भी, और पेशेंट खांसने के लिए रात में भी उठता है कि बलगम बाहर निकल जाए। बहुत परेशान रहता है। जैसे जैसे ठंड बढ़ती जाती है, ठंड पेशेंट को लगती जाती है, तो और ज़्यादा बलगम बनना शुरू होता है। फर्स्ट में जो बलगम क्या होता है, सफ़ेद होगा, गाढ़ा होगा, फिर उसके बाद कलर चेंज होता है, ग्रीन या हरे कलर का हो सकता है। और उसके बाद जब ज़्यादा टाइम ले लेता है तो उसके बाद फिर पीला कलर हो जाता है बलगम का पकने के बाद। तो इस तरह से ये बलगम वाली खांसी होती है। इसको दूर करने की, समाप्त करने की मैं आपको बहुत अच्छी मेडिसिन बताऊंगा। फ्रेंड्स, इसमें आपने दो मेडिसिन लेनी है। कौन कौन सी? पहली जो है उसका नाम है एकोनाइट 30 पोटेंसी में लेनी है। और जो दूसरी मेडिसिन है इसी के साथ लेनी है आपने हिपर 30। ये दो मेडिसिन लेनी है। और कैसे लेनी है? दिन में 3 से 4 बार आपने लेनी है। और कैसी भी गीली खांसी हो, बलगम नहीं निकल रहा है, पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है, एलोपैथिक दवाई खाता है, सिरप के सिरप भी लेता है, फिर भी खांसी नहीं जाती है। मैं आपको ये दो दवाई बता रहा हूँ जो ये आपने लेनी है। खांसी आपका हफ्ते के अंदर पूरी तरह से समाप्त हो जाती है, 2 या 3 दिन में ही। अब जो दूसरा प्रकार है वो है ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी। सूखी खांसी देखो, बच्चे बहुत परेशान हो जाते हैं, खांसते खांसते चेहरा लाल पड़ जाता है, सर दर्द करने लगता है, और इतना खांसते हैं कि उल्टी भी हो जाती है। खांसी भी नहीं रुकती है। थोड़ा सा हलचल करें, थोड़ा सा स्मेल से, थोड़ा सा नॉइज से खांसी हो जाती किसी भी समय। तो पेशेंट बहुत परेशान रहता है। और कितने भी प्रकार के एलोपैथिक में कितने टैबलेट खा ली, कितना सिरप पी लिए हैं, बच्चे उससे और परेशान। ना खांसी ख़त्म होती कभी, ना मतलब पेशेंट और कमज़ोर होता जा रहा है। तो इसके लिए देखिए, बहुत ही शानदार मैं आपको मेडिसिन बता रहा हूँ। बेलाडोना 30 पोटेंसी में। बेलाडोना 30 पोटेंसी कैसी भी सूखी खांसी को एकदम समाप्त कर देती है। कैसे? तो वही 3 से 4 टाइम लेना होता है, और बहुत ही कम समय में बिना किसी अन्य किसी दवाओं के ये पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। और छोटे बच्चों को हम बिना साइड इफ़ेक्ट के और किसी भी दुष्प्रभाव से बचा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, मैं आशा करता हूँ। फिर आपको मैं नए इंफॉर्मेशनल वीडियो में मिलूँगा। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको कोई वीडियोस मिस नहीं कर पाएंगे, सारे वीडियोस मिलेंगे, और आप जानकारी को सभी अपने कलीग्स में, पड़ोसियों में शेयर कर पाएंगे। और आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो शेयर कीजिएगा। और कुछ आपके क्वेरीज हो, कुछ आपके क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट बॉक्स में डालिए उनको। फिर आपको एक नई जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्ते।